दोस्तों, लोगों का ऐसा मानना है कि ऑस्ट्रिच भूख लगने पर कंकड़ पत्थर को खा जाता है, लेकिन ये सच नहीं है कि ऑस्ट्रिच अपना पेट भरने के लिए पत्थरों को खाता है। असल में ऑस्ट्रिच के मुंह में एक भी दांत नहीं होता और यही वजह है कि ये पत्थर को निगल लेता है। दरअसल ऑस्ट्रिच जो भी खाना निगलता है उसे पचाने के लिए इसके पेट में मौजूद पत्थर उसे पीसने का काम करते हैं। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि अमेरिका में हर रोज करीब 2 करोड़ से भी ज्यादा मुर्गे खाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 3, इस धरती पर लाखों जीव रहते हैं, लेकिन केवल ये 3 जीव ही ऐसे हैं जिन्हें हंसी आती है, जिनमें से एक तो हम इंसान हैं और बाकी के तो चूहे और चिंपैंजी हैं। फैक्ट नंबर 4, एक रिसर्च के अनुसार मांसाहारी डायनासोर शाकाहारी डायनासोर से ज्यादा बुद्धिमान हुआ करते थे। फैक्ट नंबर 5, स्लोथ को दुनिया का सबसे आलसी जीव माना जाता है। वैसे क्या आपके घर वाले भी आपको आलसी बोलते हैं? कमेंट करके जरूर बताएं।